कम से कम 10 गो ऑर्डर रहे के चाहिए। तो डिलीवर कर देबो। कम से कम 5,000 एगो बच्चा के देते हैं। 50,000 के ऑर्डर नहीं बनले तो केना दिल्ली की। फिर इसका रास्ता तो बड़ा मस्त करो, बड़ा ज्यादा निकल रहा है इसमें से। और कल तुम इस सब का स्पॉन्सर ठीक है। ठीक है, हम गंदा बहुत लग रहा है। देख रहे हैं इसका फिल्ट्रेशन गंदा बहुत लग रहा है। ले वो गंदा लग रहा है, पानी गंदा नहीं लग रहा है। तुम डेली घिना के देखते हैं कितना साफ कर रहा है। तो तू हाथ उसी में धो लिए, कितने कर लिए, सब साफ हो जाता है।